हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो गाइस देख सकते हैं अभी शाम की 6:30 बज चुकी है और ये चारों तरफ देखो तेजी से हवा चल रही है। और ऊपर देख सकते हैं ये बादल काले काले और पानी आने जैसा हो गया है और बहुत तेजी से हवा चल रही है। देखो ये चारों तरफ देखो ये। और अभी यहाँ पे ये उड़ जाएगा हवा भर के, इसलिए यहाँ पे बांध के इसको यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना। क्या आपको भी गाँव में ऐसे हवा चल रही तेजी से पानी आने जैसा हो रहा, कमेंट में ज़रूर बताना। देखो ये बहुत तेज़ी से हवा चल रही है, धीरे धीरे हवा बढ़ती जा रही है। और हम यहाँ पे लगाएंगे इसको, ये देखो बांध रहा है और हवा नहीं भर जाए इसीलिए अब इसको यहाँ पे लगाएंगे। ठीक है, इसको पे लगाएंगे, ये लगा रहा है। ठीक है, वीडियो को पूरी सब्सक्राइब जरूर देखो ये भी। ठीक है।